पूरे भारत में सायरन, क्या ये युद्ध की तैयारी है? आज शाम 4 बजे पूरे भारत में एक साथ गूंजे एयर रेड सायरन। ब्लैकआउट्स, इवैक्यूएशन और ट्रेनिंग, ये सब ऑपरेशन अभ्यास का हिस्सा है। 244 जिलों में लोगों को युद्ध जैसी स्थिति से निपटने की तैयारी कराई जा रही है। एक ही समय पर इतना बड़ा मॉक ड्रिल पहले कभी नहीं हुआ। लेकिन सवाल ये है, क्या ये सिर्फ एक अभ्यास है या किसी बड़े खतरे का संकेत? सवाल, आपको क्या लगता है, ये तैयारी किसी असली खतरे के लिए हो रही है? कमेंट में जरूर बताएं।